भैया यहाँ एक बहुत बवाल चीज़ है, बहुत परेशान करने वाली भी चीज़ है, अच्छी भी है। फायर अलार्म जब भी बजता है, स्मोक डिटेक्टर हर कमरे में लगे हैं, हर फ्लैट में लगे हैं, किचन में लगे हैं, बालकनी में लगे हैं, रूम में लगे हैं, विंडो के पास लगे हैं। जब भी स्मोक डिटेक्टर बचेगा, ऐसी गाड़ियाँ लाइन से विद इन 5 मिनट्स, जितनी देर अपने यहाँ पुलिस नहीं पहुँचती उतने जल्दी ये विद इन 5 मिनट, 5 मिनट भी बहुत बोल दिया मैंने, आके फटाफट यहाँ पे लगा के पूरा स्मोक डिटेक्टर बंद करते हैं। बहुत बहुत कॉन्शियस हैं ये लोग यहाँ के सेफ्टीज़ को लेके। तो कभी भी यहाँ ट्रैवल करें, कभी भी यहाँ आएँ तो स्मोकिंग तो बिल्कुल ना करें, फ्लैट में बाहर जाके ही करें। फ़ाइन भी है, रेगुलेशंस भी है।